हेलो गाइस, कैसे हैं आप। मैं आज आप लोगों के लिए एक फिर जो है ना वो न्यू वीडियो लेकर आ गया हूँ। और मैं हमेशा आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी वीडियो लेकर आता हूँ। तो जो मिसाल तौर पे आज मैं आप लोगों की वीडियो लेकर आया हूँ, ये बहुत अच्छी वीडियो है। बहुत से लोग मोबाइल इस्तेमाल करते हैं एंड्रॉइड। तो जिस टाइम वो मोबाइल इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो उनको वो कुछ भी ऐसी वीडियो होती है जो चल रही होती है, तो उस वीडियो की साउंड उन्हें नहीं आ रही होती। जब भी वो वीडियो किसी गैलरी के अंदर से या कोई भी उन्हें वो वीडियो को ओपन करते हैं, लेकिन उसकी जो है ना उन्हें समझ नहीं आती कि आवाज़ इसका जितना मर्जी ऊपर कर लें, आवाज़ ऊपर नहीं आती। ठीक है, तो उसका बेहतरीन सोल्यूशन मैं आपको बताता हूँ कि आपने सबसे पहले क्या करना है। आपने सीधा सेटिंग में जाना है। ये एंड्रॉयड मोबाइल वालों के लिए है, दूसरे लोगों के लिए नहीं है। उसके बाद आपने सीधा ऐप्स पे क्लिक करना है। ऐप्स पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये 1 मिनट लेगा लोडिंग होने के लिए। उसके बाद फ़ौरन आपने सिर्फ यहाँ पर एक क्लिक करना है, ये 3 लाइन पे क्लिक करने के बाद आपने अब क्लिक करना है, ये नीचे आपको लास्ट में नज़र आ रहा है रीसेट ऐप। ठीक है, यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको ऑटोमेटिक यहाँ पर ये नज़र आ रहा है कि कैंसिल का ऑप्शन आ रहा है और ये रेस्ट का रीसेट का ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, आपने सीधा रीसेट पे क्लिक करना है। जैसे आप रीसेट पे क्लिक करेंगे आपका काम हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद सीधा आपने यहाँ से वापस आ जाना है। ठीक है, उसके बाद जैसे ही आप वापस आएंगे तो आपने ये साइड कॉर्नर पे क्लिक करके रीस्टार्ट कर लेना। जैसे ही आप एक बार रीस्टार्ट करेंगे तो आपका मोबाइल ऑटोमेटिक से दोबारा वर्किंग में आ जाएगा। तो आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और कमेंट कर दें, और उसके बाद बेल आइकन को दबा दें ताकि जो है मेरी आने वाली नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुँच सके। थैंक यू।